अस्सलाम वालेकुम। नवी वीडियो लाके थोड़े सामने हाज़र हो गए हैं। ये इलेक्ट्रिक हीटर है SOLO वाले दा ते ये कमरे को गर्म भी कर देंदा है, तत्ता भी कर देंदा है। उस तो बाद हीटर ये इलेक्ट्रिक हीटर हैगा, ये तुहाडे मूँह नूं भी ठंडा कर देंदा है, गर्म कर देंदा है। उस तो बाद ठंडा होवे ते गर्म कर देंदा है ते बाहरों आओ तो बड़ा सुकून लभदा है। इसते हत्थ शत्थ के सेकी देन। उस तो बाद इस इलेक्ट्रिक हीटर है ये सोलर ते भी चल पैंदा है। इसका बड़ा फ़ायदा है। ये इहदी जेह्ड़ी कीमत है ना वो सिर्फ 1800-2000 रुपये है। और उसके बाद ये बहुत ही अच्छा हीटर है। जिस किसी ने भी लेना होवे जाके फेसबुक तो लवन दराज तो लवो तो किसी दुकान ते जाके लवो। ये तो सिर्फ ओनली 1800 रुपये का मिल जासी। ये बड़ा ही फ़ायदेमंद हीटर है। ये हर जगह ते तुहानू सेक दे देसी, जिथे सोचो उत्थे सेक दे देसी। ओके, इस वीडियो में एंड कर दें। खुदा हाफिज़।